गलती से उधर निकल जाता हूँ। हेलो एवरीवन, आई एम दर्शन याती फ्रॉम सीएससी ब्रांच कोटा आरटीयू। Hi, this is Priyanshi Gupta from Electronics and Instrumentation Control branch. Hi, my name is Asad Siddiqui from First Year Computer Science and Engineering. I make jokes when I feel awkward. Could I be any more weirder? ओवर एक्टिंग करता है साला, ओवर एक्टिंग की औलाद। Guys, my name is Jinendra Jain from Electrical Branch. Hello everyone, myself Akshat Shah and I am from Electrical Branch. Hello guys, myself Abhinav from Electronic Communication Branch. Hi, this is Deepak Kumar Gupta from Computer Science Branch first year. Weirdest thing मैंने ये सुनी है कि कॉलेज कैंपस में सांप आ जाते हैं कभी कभी। मैंने ये सुना था कि जो कॉलेज में सांप घूमते हैं उसमें से कुछ इच्छाधारी ना आ गए। Alright, so the weirdest thing I heard about RTO is कि यहाँ पे गर्लफ्रेंड बहुत आसानी से मिल जाती है, जो कि मुझे नहीं लगता ट्रू है। नो मैटर आप किसी भी कॉलेज में हो, इट्स नॉट इजी, स्पेशली फॉर इंजीनियर्स। ये दुख का खत्म नहीं होता बे। I think without before filling the REAP form, I doesn't know about R2. That's weird. Weirdest, yeah, someone told me that he saw a bear once in the campus. तो रहने दो फिर, क्यों कर रहे हो? खाली इंटरनेट बर्बाद कर रहे हो बच्चों का, तो रहने दो। ऑप्शन डी। The best way there is by sharing memes. मजा नहीं आ रहा है। I am a pro sim. I will not reveal my techniques. Approaching a boy or girl, if I want to approach in perspective of study, I will approach by WhatsApp. Neither else. झूठ बोलो, बार बार झूठ बोलो, जो भी बोल सकते हैं सब झूठ बोलो। If you were dean, this thing will you change in online semester? ऑनलाइन सेमेस्टर ही खत्म कर दूंगा। If I were a dean, the thing which I will change about online semester is no assignments. क्योंकि हम क्लासेस ही बड़ी मुश्किल से लेते हैं and you think हम असाइनमेंट करेंगे? हम नहीं करेंगे, कोई असाइनमेंट नहीं, सॉरी, नो असाइनमेंट्स। चुप, बिल्कुल चुप। हिम्मत कैसे हो इधर ही मुंह खोल ले। I think I would like to change Wi-Fi facility in the hostel. To be honest, I'm not very greedy. मेरे मम्मी पापा ने बचपन में सिखा दिया था कि लालच बुरी बला है, इसीलिए मेरी जो एक्सपेक्टेड सैलरी होगी वो होगी 1 लाख इंटू जितने सेल्स हमारी बॉडी में होते हैं पर एनम, बस इतनी है। कुछ भी Salaries are for employees. I will be the boss. भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? Okay, so my expected salary is 1 करोड़। 150 रुपया देगा। सुराग हाथ नहीं लगने देते हम। That won't happen because I always clear my browser history. Yeah, boy. Browser history tracked. I think मुझे लगता नहीं आरटीओ वालों को कुछ मिलेगा। दोस्तों की पानी की बाल्टी ठंडे पानी की बाल्टी से बदल दूंगा। वैसे वो दोस्त नहाते भी है क्या? On adventure you want to do after applying com? या मुझे एक बार सीनियर्स की रैगिंग करनी है। तेरा तो गेम बजाना पड़ेगा। हाँ, मेरा
हाँ, मेरा एक प्रैंक ज़रूर है कि मेरे को प्रैंक वीडियो करने का बहुत मतलब इच्छा थी बहुत टाइम से भी कि प्रैंक वीडियो करूँ, और ये कॉलेज में भी हो। मेरा ये क्या है कि आर्टिफिशियल ब्रेक थ्रू इन प्रैंक, तो मैंने बहुत सुना भी और मेरा अच्छा भी लगता है। ज़्यादातर सीनियर्स से इंटरेक्टिव और अच्छे हैं और हेल्पफुल है। दे आर फ्रेंडली, दे गाइड अस, एंड इनडायरेक्टली मुझे लगता है वो ये भी बता रहे बेटा तुम्हारे 4 साल में तुम्हारी बहुत बचने वाली है। इनडायरेक्टली वो मुंह पे नहीं बोलते बट इनडायरेक्टली बताना चाहते हैं। सीनियर्स के साथ इंटरेक्शन बहुत अच्छा रहा है और आई वुड लाइक टू थैंक्स ऑल ऑफ आवर सीनियर्स जिन्होंने हमारी इतनी हेल्प की है, उन सब के लिए थैंक यू फॉर दैट। सीनियर्स में से मेरा सिर्फ एक ही से इंटरेक्शन हो पाया है, वो भी है नमन पालीवाल बॉस, उनसे हो पाया मेरा इंटरेक्शन, और मेरे को बहुत अच्छे लगे और उनके मतलब मेरे को उनके मतलब बात करने का, उनका समझाने का तरीका बहुत अच्छा था, और उन्होंने हमारे कॉलेज के बारे में, कॉलेज की वीडियो सब प्रोवाइड करी है, तो वो बहुत अच्छा लगा मेरे को उनसे। अब तक जितने भी सीनियर से मिले हैं सभी अच्छे थे, ज़्यादातर ने मेरे से भी अच्छे से बातें की, मैंने भी उनसे अच्छे से बातें की। तब मुझे पता नहीं था कि उनको बॉस बोलना है, तब भी उन्होंने ऐसा कुछ कहा नहीं मेरे को, फिर भी ठीक है। और उनमें से एक ने मुझे अपनी मेरी फ्रेशर होने की खुशी में मुझे पार्टी भी दी, लेकिन मैं उनका नाम नहीं ले सकता, अगर मैंने नाम ले लिया तो पता ही क्या होगा। Yeah, boy. Either way, I don't care because I live in कोटा। मैं कोटा का ही हूँ, मैं घर पे रहता हूँ। #sad life। नहीं होना चाहिए कि ऐसे अपन रहते हैं सख्ती से, अपन ऐसे पिघलते नहीं है।